नमस्कार दोस्तों, तो आज हम जानेंगे कि रेक्सकॉप डीएक्स सिरप का यूज़ किस लिए किया जाता है। यह कई मेडिकल स्टोर में ओटीसी वगैरह मिल जाता है, मतलब ओवर द काउंटर बिना पर्ची का मिल जाता है, लेकिन टेक्निकली यह डॉक्टर की सलाह से ही इस सिरप को लेना चाहिए। चलिए दोस्तों, आगे इससे आकर इसके फार्मूला के बारे में जानते हैं। इसका पहला फार्मूला है डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, यानी यह ड्राई कॉफ सूखी खांसी को ठीक करने में मदद करता है। इस सिरप से सेडेटिव इफेक्ट भी होता है, इसलिए इस सिरप को लेने से नींद भी आ सकती है। दूसरा है क्लोरफेनिरामाइड, यह एलर्जी और नाक बहने को कम करने में मदद करता है।